चलिए अब आपको सीधा लिए चलेंगे कोयम्बटूर, जहां पर सीएम मोहन यादव इन्वेस्टर समिट में शामिल होने पहुंचे हैं। क्या कुछ खास रहता है, दिखाते हैं आपको। शुक्ला जी, द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ मध्य प्रदेश इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश। एंड वी हैव मिस्टर रोशन सिंह, द डायरेक्टर ऑफ पब्लिक रिलेशंस, गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश। Well, I should actually take this moment to tell you how pleased we are here to host you all in Coimbatore. Thank you all so much for joining us. Well, I would like to request Padma Shri Dr. Shakti Vel, the MD of Poppy's Knitwear, to kindly come up on the stage and to felicitate the Honorable Chief Minister, Dr. Mohan Yadav ji. Sir, Merry Kavanjanga, please. Well, like a good host should, I would like to extend my gratitude to each one of you for taking your time out and being here with us this morning. And this is definitely a prestigious event where we are going to be talking a lot about investment opportunities in Madhya Pradesh. And I would also take this opportunity to thank the associations who have been a major support for today's event. The South India Mills Association, thank you very much. The South India Spinners Association, Tirupur's Exporters Association, the Southern India Engineering Manufacturers Association, Indian Cotton Federation, Apparel Export Promotion Council, and Indian Textpreneurs Federation. Thank you, associations, for being our biggest support for today's event. Thank you. Well, we all believe in the power of prayers. And lighting of the ceremonial lamp is a testament to it. Let's invoke the blessings of the Almighty by lighting the lamp, for which I would like to request the Honorable Chief Minister, Dr. Mohan Yadav ji, please lighting of the lamp ke liye niche prasthan karein. And joining him, I request Mr. K.G. Balakrishnan, the Executive Chairman of K.G. Denim. Shiv Kanji va Kamakshi Devi ka darshan karayegi. इस ट्रेन का अंतिम पड़ाव भद्राचलम होगा, जिसे दक्षिण की अयोध्या के नाम से भी जाना जाता है। भद्राचलम में पर्यटकों को सीताराम मंदिर व हनुमान मंदिर का भ्रमण कराया जाएगा। भद्राचलम से चलकर ये ट्रेन 18वें दिन दिल्ली वापस पहुंचेगी। इस दौरान ट्रेन द्वारा कुल 8000 किलोमीटर की यात्रा पूरी की जाएगी। ये अलौकिक यात्रा। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, दीप प्रज्वलित यहाँ पर किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले दीप प्रज्वलित किया जाता है। और ये तस्वीरें दीप प्रज्वलित करने की तमिलनाडु के दौरे पर सीएम मोहन यादव और यहाँ एमपी में निवेश के लिए क्या कुछ खासियतें, ये बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले किसी भी कार्यक्रम की शुरुआत जो होती है वो दीप प्रज्वलित कर होती है, और कोयम्बटूर से यह तस्वीरें बेहद खास हो जाती हैं। दीप प्रज्वलन की यह तस्वीरें आपके सामने। तो कोयम्बटूर में उद्योगपतियों से सीएम की
Ladies and gentlemen, today we will embark on a journey to unlock the vast potential of Madhya Pradesh and to explore the infinite growth prospects, investment opportunities and collaboration. And also to let you all know and to acknowledge that this roadshow is not just about listening to great ideas, but it is also about engaging in meaningful discussions. So without further delay, let's have the pleasure of listening to Mr. Sibi Chakravarti M, the Managing Director, Madhya Pradesh Metro Rail Corporation and Secretary, Madhya Pradesh Transport Department. Kindly give him a round of applause, please. அனைவருக்கும் காலை வணக்கம். தென்னிந்தியாவின் மான்செஸ்டர் என்று அழைக்கப்படும் கோவை மாநகரிலே மத்திய பிரதேச அரசின் இந்த முதலீட்டாளர்கள் மாநாட்டில் கலந்து கொள்ள வந்திருக்கும் உங்கள் அனைவரையும் எங்கள் மாநில அரசின் சார்பாகவும் மத்திய பிரதேச மக்களின் சார்பாகவும் இருகரம் கூப்பி வருக வருக என்று வரவேற்கிறேன். இயற்றலும் ஈட்டலும் காத்தலும் காத்த வகுத்தலும் வல்லதரசு என்ற திருக்குறளின் பொருளுக்கேற்ப மத்திய பிரதேசத்தில் முதலீட்டாளர்களின் மனதறிந்து ஆட்சி செய்யும் எங்கள் மாண்புமிகு முதல்வர் அவர்களின் ஆலோசனையின் பேரில் எங்களது அரசாங்கம் தொழில் மாநகர் கோவையில் இந்த முதலீட்டாளர்கள் மாநாட்டை நடத்த திட்டமிட்டது. கொங்கு நாட்டின் தலைநகரமான பெரும் நகரமான கோயம்புத்தூர் மாநகரம் அதன் தொழில்முனை திறன், உழைக்கும் பணியாளர்கள் மற்றும் தமிழ்நாடு அரசின் உதவியின் மூலமாக உலக அளவில் பிரபலமாக உள்ளது. இதேபோல மத்திய பிரதேச மாநிலத்தில் முன்னேற்றத்திற்காக வழிநடத்தும் பொறுப்பை நாங்கள் ஏற்றுக்கொள்கிறோம். முதலீட்டுக்கும் நிலைத்த வளர்ச்சிக்கும் உகந்த சூழலை உருவாக்க நம்பிக்கையுடன் செயல்பட்டு வருகிறோம். இன்றைய கூட்டம் எங்கள் தொழில் புரட்சி பயணத்தில் முக்கிய இடத்தை வகிக்கிறது. எங்களது மாநிலத்தில் தொழில் மற்றும் நம்பிக்கையூட்டும் எதிர்காலத்தை வரையறுக்க துணை புரிய கூட்டு முயற்சிகளை உருவாக்க நாங்கள் இங்கு கூடியுள்ளோம். ஒவ்வொரு முதலீட்டாளரும் எங்கள் திறனை நம்பி எங்கள் கூட்டு கனவுகளை to explore the infinite growth prospects, investment opportunities and collaboration. And also to let you all know and to acknowledge that this roadshow is not just about listening to great ideas, but it is also तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव कोयम्बटूर में इन्वेस्टर समिट में पहुंचे हैं. दक्षिण भारत के औद्योगिक संस्थान राज्य में औद्योगिक इकाइयों प्रारंभ कर प्रदेश के युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाए जाएंगे. साथ ही मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था को सशक्त करा जाएगा इससे और एक बदलते प्रदेश की तस्वीर देखने को मिलेगी. तो इसी दृष्टि से निवेशकों को आमंत्रित किया जा रहा है और यह तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं तमिलनाडु के कोयम्बटूर की, जहां पर स्थानीय बेस्ड कॉर्प फैक्ट्री का निरीक्षण भी किया जाएगा और यहां पर मध्य प्रदेश के लिए औद्योगिक दृष्टि से विकास की संभावनाओं को साकार करने के संदर्भ में इस इंडस्ट्रियल बेल्ट में यह दौरा किया है. तो यहां पर निश्चित ही निवेशकों के आमंत्रित करने के अच्छे परिणाम होंगे और इसका शुभारंभ करते हुए सीएम मोहन यादव ने दीप प्रज्वलित किया कार्यक्रम की शुरुआत होने से पहले. साथ ही आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने यह भी कहा है कि मध्य प्रदेश में टेक्सटाइल उद्योग में विकास की बहुत संभावनाएं हैं. खूबियां यहां पर राज्य की गिनाते वो नजर आए हैं. कई बार यहां जो यूनिट संचालित है उसको देखकर मन में संतोष का भाव आया है. तो यहां कार्य उन क्षेत्रों के लिए अनुकरणीय है जहां हमारे युवाओं विशेषकर बहनों को इस तरह के रोजगार की आवश्यकता है. ये वो तमाम मुख्य बातें सीएम मोहन यादव द्वारा रखी गई हैं. साथ ही टेक्सटाइल उद्योग रोजगार पर भी वो यहां पर कहते नजर आए, लोगों को प्रेरित करते हुए नजर आए. तो वहीं आपको बता दें कि भारत जैसे विशाल भौगोलिक क्षेत्रफल
वाले देश में ऐसे उद्योग अनेक प्रांतों के लोगों को रोजगार देते हैं। कई राज्यों में यहां आकर लोग रोजगार पा रहे हैं और देश को समृद्ध बनाने के लिए अपना पसीना भी बहा रहे हैं। ये तस्वीरें हम आपको कोयम्बटूर की दिखा रहे हैं, जो बेहद खास बना देती हैं आज के दिन को। कोयम्बटूर में एमपी में निवेश को लेकर चर्चा की जाएगी। खूबियां यहां प्रदेश में आप गिनाते नजर आएंगे सीएम मोहन यादव। अगर तमाम उद्योगपति निवेश करते हैं तो क्या कुछ फायदे पहुंचेंगे, और ऐसे में प्रदेश की बेहतरी के साथ साथ उद्योगपतियों के लिए भी क्या बेहतर अवसर रहेंगे, ये वो तमाम मुख्य बिंदु हैं जो सीएम मोहन यादव इस चर्चा में करते नजर आ सकते हैं आज। तो वहीं तमिलनाडु की औद्योगिक इकाई एक तरह से श्रम मंदिर भी है। सिस्टम की पीसफुल वर्क एनवायरनमेंट, एमपी'स फ्लाइट टू प्रॉस्पेरिटी हैज टेकन अ न्यू लीफ। Madhya Pradesh isn't simply at the center of India, it is at the center of tomorrow. MP's commitment is evident in its business-friendly policies, GIS-based online land allotment, the country's first act to guarantee timely delivery of services and approvals, enables businesses to start operation in 30 days. With a robust connectivity, MP provides unique access to a vast consumer base in India. Its strategic location makes it a natural master warehouse of the nation. MP is home to Asia's longest high-speed testing track and a vibrant engineering cluster, driving the investments in auto sector and gearing up for the EV revolution. Commitment is MP's biggest promise. MP produces over 40% of India's organic cotton, and through the millions of spindles, weaves together a testament of growth in textile sector and empowerment of women. India's largest producer of soya, pulses, oil seeds, coriander, orange and medicinal plants, MP has won the Krishi Karman Award 7 times in a row. This rich resource base offers opportunities for agri and food processing sector. In MP, nature keeps giving. The only diamond producing state of India, Madhya Pradesh, has leveraged its mineral wealth to build industries like cement and power, and has untapped potential to be explored. Abundance is MP's greatest virtue. MP sources a fifth of its total energy from renewable sources and is home to one of the largest single-site solar power project, with a one-of-its-kind floating solar park in the pipeline. MP's pharma and health sciences sector has grown by leaps and bounds and is now scaling up the value chain through a medical devices park. India's cleanest state is also home to India's cleanest city, Indore, which is the IT hub of MP, showing the nation a way forward in sustainable, harmonious and fast-paced growth with ease of living. Progress is MP's greatest proposition. With over 1,100 women-led startups, more than 2,500 tech startups and over 45 incubators, MP is a prime equity holder in the country's tech revolution. Powered by an ingenious talent pool and driven by a generation of young and courageous entrepreneurs, the startup landscape is witnessing an unprecedented growth. Entrepreneurs are MP's greatest asset. At 30%, MP has the country's highest forest cover. Forests that are home to the majestic tiger as well as the lightning cheetah. MP's national parks, wildlife sanctuaries, open doors for millions of tourists. Moreover, MP houses some of the world's most enchanting tourist locations. Serenity is MP's greatest offering. Put together, MP is way more than a sum of its parts. It is an amalgamation of growth, prosperity, and opportunity. Welcome to MP, the future-ready state.
Ladies and gentlemen, that is MP. Invest in Madhya Pradesh, Coimbatore. आज का दिन ये बहुत खास दिन है, मैं आप सबको बधाई देना चाहता हूँ मध्य प्रदेश और तमिलनाडु के दोनों राज्यों के लिए, मेरी अपनी ओर से बधाई। कोयम्बटूर आकर तो ऐसा लग रहा है जैसे अपने प्रदेश के किसी शहर में आया हूँ। कोयम्बटूर की मनोरम प्रकृति, सुमधुर संस्कृति ने मुझे अपने प्रदेश की कमी महसूस नहीं होने दी है। बात प्राकृतिक सुंदरता की हो, सांस्कृतिक विविधता की हो, वन संपदा की हो, खनिज बहुलता की हो, या तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में कई समानताएं, आज के इस कार्यक्रम में सभी उद्यमियों, सभी निवेशकों, आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। और तमिलनाडु को देश के मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस के रूप में स्थापित करने में आप सबकी जो भूमिका है वो अत्यंत प्रशंसनीय है, आपको मैं बधाई देना चाहता हूँ। यह आप सबकी उद्यमिता, समर्पण का ही परिणाम है। कोयम्बटूर एवं त्रिपुर की पहचान दक्षिण भारत के टेक्सटाइल हब के रूप में है। कोयम्बटूर और त्रिपुर को आप सबने संपूर्ण एशिया के सबसे महत्वपूर्ण वस्त्र मैन्युफैक्चरिंग केंद्र के रूप में स्थापित किया है, जहां से लगभग 50,000 मिलियन डॉलर का निर्यात होता है। ऑटोमोबाइल, ऑटो कंपोनेंट निर्माण के क्षेत्र में भी कोयम्बटूर संपूर्ण तमिलनाडु को आप सबने महत्वपूर्ण मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में ख्याति दिलाने का काम किया है। मुझे बताया गया है कि इंजीनियरिंग उद्योग, पंप मैन्युफैक्चरिंग, स्मार्ट मशीनी उपकरणों के निर्माण में भी कोयम्बटूर के उद्यमियों का कोई तोड़ नहीं है। हमारे मध्य प्रदेश में भी टेक्सटाइल, गारमेंट इंडस्ट्री, ऑटोमोबाइल और इंजीनियरिंग उद्योग तेजी से विकसित हो रहे हैं। मध्य प्रदेश में इन क्षेत्रों में अपार संभावना है। मध्य प्रदेश में निवेश करके आप अपने व्यापार व्यवसाय को नई ऊंचाई तक पहुंचा सकते हैं और यही सही समय है। मध्य प्रदेश का वस्त्र उद्योग इकोसिस्टम, साथियों, हमने मध्य प्रदेश में निवेश के हर पहलू का ध्यान रखा है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए राज्य का इकोसिस्टम अत्यंत अनुकूल है। राज्य में पिछले 3 वर्षों में कपास के उत्पादन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। जैविक कपास के उत्पादन में मध्य प्रदेश देश के अग्रणी राज्यों में से एक है। आज मध्य प्रदेश परिधान निर्माण के क्षेत्र में एक आकर्षक बाजार के रूप में उभर रहा है, जहां वर्ष 2003 में वृहद स्तर की परिधान निर्माण की 11 इकाइयां थी, अब बढ़कर 53 हो चुकी है। छोटी बड़ी लगभग 1000 इकाइयां हैं। राज्य में 60 से अधिक वृहद स्तर की आधुनिक टेक्सटाइल मिल, 8000 से अधिक पावरलूम इकाइयां, 40,000 से अधिक पावरलूम उद्योग और 12,000 से अधिक हैंडलूम कार्यरत है। विविंग में विविधता प्रदान करने वाली 150 से अधिक जिनिंग इकाइयों के साथ टेक्निकल टेक्सटाइल श्रेणी में भी प्रदेश तेजी से उन्नति कर रहा है। प्रदेश में पिछले 1.5 दशक में टेक्सटाइल सेक्टर की संपूर्ण वैल्यू चेन, जीनिंग, स्पिनिंग, वीविंग, प्रोसेसिंग, डाइंग, गारमेंटिंग में लगभग 25,000 करोड़ का निवेश हुआ है और 75,000 नवीन रोजगार सृजित होंगे। भारत सरकार की PLI स्कीम के अंतर्गत टेक्सटाइल सेक्टर में प्रदेश को 3,513 करोड़ का निवेश प्राप्त हुआ है, जो देश में सर्वाधिक है। प्रदेश में 1.5 दशक में टेक्सटाइल्स सेक्टर की संपूर्ण वैल्यू चेन में लगभग 20,000 करोड़ का निवेश हुआ है। वृहद श्रेणी के गारमेंट उद्योग को आकर्षित करने के लिए प्रदेश में विशेष रेडीमेड गारमेंट्स पॉलिसी लागू की गई है। इस नीति के अंतर्गत गारमेंट इकाइयों को उनके द्वारा स्थायी पूंजी निवेश के 200% तक वित्तीय सहायता का प्रावधान है। मध्य प्रदेश में कामगारों, विशेषकर महिलाओं के लिए सुरक्षित वातावरण है, जिससे उन्हें रात में शिफ्ट करने में कोई परेशानी नहीं आती है। आज हमने 2 MOU किए हैं,
जिनसे आप लोगों की खास करके विशेषता का लाभ लेकर कपास के रकबे और उत्पादकता को और बढ़ाने का कार्य करेंगे। राज्य में टेक्सटाइल सेक्टर के स्किल डेवलपमेंट हेतु विशिष्ट संस्थान हेतु अपैरल ट्रेनिंग डिजाइन सेंटर, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन NID, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग इत्यादि मौजूद है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बदलती जरूरतों के अनुरूप मानव संसाधन तैयार करने के लिए हम प्रदेश के जबलपुर शहर में अति आधुनिक स्किल डेवलपमेंट सेंटर की शुरुआत करने वाले हैं। संपूर्ण प्रदेश में स्किल मैन पावर तैयार करने के लिए तिरुपुर एक्सपोर्ट एसोसिएशन के साथ भी MOU किया है, जो स्किल डेवलपमेंट एंड क्लस्टर डेवलपमेंट को सहायता देगा। मध्य प्रदेश शासन देश में टेक्सटाइल एंड गारमेंट उद्योग को सर्वोत्तम वित्तीय लाभ का पैकेज दे रही है। वित्तीय लाभ प्रदान करने का हमारा ट्रैक भी अत्यंत प्रभावशाली है। कॉटन की उपलब्धता, सस्ती भूमि और आकर्षक वित्तीय लाभों के कारण देश की बड़ी टेक्सटाइल कंपनियां मध्य प्रदेश की ओर आकर्षित हो रही है। वर्धमान, ट्राइडेंट ग्रुप, नाहर ग्रुप, ओसवाल ग्रुप आदि कुछ बड़े नाम हैं जिन्होंने मध्य प्रदेश में अपनी विश्व स्तरीय इकाइयां स्थापित की है। अकेले ट्राइडेंट और वर्धमान ग्रुप ही मध्य प्रदेश में अब तक लगभग 10,000 करोड़ से अधिक का निवेश कर चुके हैं। विश्व की सबसे बड़ी टावेल बनाने की इकाई ट्राइडेंट मध्य प्रदेश के बुधनी में स्थापित है। यहाँ प्रतिवर्ष 25 करोड़ टावेल बनाते हैं। साथियों, यह हमारे लिए गर्व का विषय है कि तमिलनाडु की तरह मध्य प्रदेश में भी PM मित्रा इंटीग्रेटेड मेगा टेक्सटाइल पार्क को स्वीकृति मिली है। धार जिले में 2100 एकड़ से अधिक भूमि पर स्थापित किए जा रहे PM मित्रा पार्क में वस्त्र उद्योगों के लिए उत्कृष्ट बुनियादी ढांचा, प्लग एंड प्ले सुविधाओं के साथ साथ प्रशिक्षण अनुसंधान सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। PM मित्रा पार्क में बिजली एवं पानी में विशेष छूट दी जाएगी। वस्त्र उद्योग इकाइयों को बिजली 4.36 पैसे प्रति यूनिट एवं 25 रुपये प्रति किलो लीटर की दर से जल उपलब्ध कराया जाएगा। आपको जानकर खुशी होगी, इस पार्क की प्रारंभिक चरण में अब तक 6,900 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश प्रस्ताव आ चुके हैं। ऑटोमोबाइल, ऑटो कंपोनेंट एवं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का हब बनता मध्य प्रदेश। बात अगर ऑटो इंडस्ट्री की करें तो मध्य प्रदेश में 10 से अधिक OEM तथा 200 से अधिक ऑटो कंपोनेंट निर्माण की उपस्थिति है। राज्य में कमर्शियल व्हीकल निर्माण क्षेत्र में कई कंपनियां कार्यरत है। फलस्वरूप कमर्शियल व्हीकल निर्माण हेतु जरूरी OEM एनसीलिया की भी कई सारी छोटी बड़ी इकाइयां हैं। प्रदेश में ऑटो सेक्टर हेतु सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इंडो जर्मल टूल रूम इंदौर, द सेंट्रल फार्म मशीनरी ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग इंस्टीट्यूट बुधनी में, पीथमपुर में ऑटो क्लस्टर ट्रेनिंग सेंटर एवं ऑटो टेस्टिंग ट्रैक नेटट्रेक्स इत्यादि भी उपलब्ध है। 2000 हेक्टर में पीथमपुर ऑटो क्लस्टर में 25,000 लोग कार्यरत हैं। पिछले कुछ समय में ऑटोमोबाइल क्षेत्र में परिदृश्य काफी तेजी से बदला है। विश्व अब पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों से चलने वाले इंजन की बजाय इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की ओर बढ़ रहा है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तथा इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपोनेंट हमारे फोकस सेक्टर्स में शामिल है। राज्य शासन शीघ्र ही इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हेतु फोकस्ड नीति भी ला रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स निर्माण को प्रोत्साहन देने हेतु राज्य शासन इंदौर के निकट EV डेडिकेटेड औद्योगिक क्षेत्र स्थापित कर रहा है। प्रदेश में EV व्हीकल्स, कमर्शियल एंड टू व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स का निर्माण किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में संभावना का प्रदेश। हमारे प्रदेश को खनिज संपदा, वन संपदा, जल संपदा, पर्यटन संपदा का भरपूर उपहार मिला है। उद्योगों की स्थापना एवं निवेश के लिए
हमारा प्रदेश पीपल फ्रेंडली, डेवलपमेंट फ्रेंडली, एनवायरनमेंट फ्रेंडली डेस्टिनेशन है। देश के हृदय में स्थित होने के कारण प्रदेश के अन्य राज्यों से कनेक्टिविटी अच्छी है। प्रदेश में रेल से लेकर रोड और हवाई परिवहन की भी अच्छी सुविधा उपलब्ध है। प्रदेश के इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स विभिन्न एक्सप्रेसवे गुजर रहे हैं। प्रदेश में विद्युत सरप्लस स्टेट है। उद्योगों के लिए राज्य में पर्याप्त लैंड बैंक भी है और साथ ही साथ हमारे पास 1.25 लाख एकड़ से भी अधिक लैंड बैंक उपलब्ध है। हमारा प्रदेश क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी का भंडार है। देश में नवकरणीय ऊर्जा के मामले में अग्रणी है। रीवा में सबसे बड़ा सोलर पार्क है। ओमकारेश्वर में सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क लगा रहे हैं जो ESG के प्रावधानों को पूरा करने में सिद्ध होगा। राज्य में 320 से अधिक औद्योगिक क्षेत्र हैं। राज्य में 10 फूड पार्क्स, 5 SEZ, 5 स्पाइस पार्क्स, 2 मल्टी प्रोडक्ट SEZ तथा 2 लॉजिस्टिक पार्क्स हैं। हम नए औद्योगिक पार्कों MSEZ की स्थापना कर रहे हैं। प्रदेश को IT हब के रूप में विकसित करने के लिए हमारी सरकार ने नई IT पॉलिसी लागू की है जिससे IT उद्योगों को मिलने वाली सब्सिडी की प्रक्रिया को फेसलेस कर दिया है। उद्योग धंधे की स्थापना को आसान बनाने के लिए हम स्टार्ट योर बिजनेस इन 30 डेज जैसे कार्यक्रम चला रहे हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लक्ष्य को साकार करने के लिए राज्य में लागू सिंगल विंडो सिस्टम की गणना देश के श्रेष्ठ नवाचारों में होती है। प्रदेश में उद्योगों की सुगमता हेतु सिंगल विंडो सिस्टम इन्वेस्ट पोर्टल लॉन्च किया गया जो भारत सरकार के नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत है। ऑनलाइन पद्धति के माध्यम से वित्तीय प्रतिपूर्ति इंसेंटिव एप्लीकेशन के संबंध आवेदनों का निराकरण किया जा रहा है। साथियों, हमारा प्रदेश फ्यूचर रेडी प्रदेश है। यहाँ संभावना के साथ सरकार का सहयोग और जनता का साथ है। आजादी के अमृतकाल को मध्यप्रदेश का भाग्योदय बनाने के लिए हम प्रदेश के उद्योग धंधों को वैश्विक चेन का हिस्सा बनाने के विजन पर काम कर रहे हैं। रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव से प्रदेश में ला रहे निवेश की क्रांति। प्रदेश में उद्योगों की स्थापना विकास के लिए हम सतत रूप से प्रयासरत हैं। रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव के जरिए हम प्रदेश के हर क्षेत्र में निवेश प्रोत्साहन की नई पहल प्रारंभ कर रहे हैं। मुझे बताते हुए खुशी हो रही कि उज्जैन में इंडस्ट्री कॉन्क्लेव के सफल आयोजन के बाद जबलपुर में दूसरी रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव का सफल आयोजन हुआ है। उज्जैन में आयोजित इंडस्ट्री कॉन्क्लेव में 12 देश और 650 से अधिक औद्योगिक निवेशकों की भागीदारी हुई है। 2100 से अधिक बिजनेस टू बिजनेस बैठकों में 4000 से अधिक डेलीगेट्स ने भाग लिया है। 1 लाख करोड़ से अधिक के निवेश प्रस्ताव मिले हैं। 283 इकाइयों को 508 हेक्टेयर भूमि के आवंटन पत्र दिए गए हैं। इन इकाइयों द्वारा 12,170 करोड़ से अधिक का निवेश कर 20,000 से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा। उज्जैन के कॉन्क्लेव के दौरान प्रदेश के 10,000 करोड़ से अधिक की लागत की 60 से अधिक औद्योगिक इकाइयों का शुभारंभ हुआ है जिनमें 17,000 से अधिक रोजगार सृजित होने की संभावना है। जबलपुर में आयोजित रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव में डिफेंस, खनन, खाद्य प्रसंस्करण, डेयरी, वस्त्र एवं परिधान, पर्यटन इत्यादि क्षेत्रों में निवेश की संभावनाओं के सत्र हुए हैं। 265 औद्योगिक इकाइयों को 340 एकड़ भूमि आवंटन हेतु आशय पत्र दिए गए हैं। 17,000 करोड़ से अधिक के निवेश प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं जिसने प्रदेश के 13,000 युवाओं को रोजगार दिलाया है। कॉन्क्लेव के दौरान प्रदेश में 167 इकाइयों के लोकार्पण एवं भूमि पूजन किए गए हैं जिसमें 1,530 करोड़ का निवेश हुआ है। 13 जुलाई 2024 के दिन हमने मुंबई में इन्वेस्ट इन MP रोड शो का आयोजन किया था जिसमें लगभग 450 निवेशक शामिल हुए। इस कार्यक्रम के माध्यम से अब तक 75,000 करोड़ से अधिक के निवेश प्रस्ताव हमको मिले हैं। प्रदेश में निवेश प्रोत्साहन को प्राथमिकता देते हुए हमने वर्ष 2025 को उद्योग वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय किया है। अंत में साथियों, भोपाल में 7-8 फरवरी 2025 को इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन किया जाएगा। मैं आप सबको
प्रदेश में चल रही निवेश क्रांति का हिस्सा बनने का निमंत्रण देने आया हूं। मुझे पूर्ण भरोसा है मध्य प्रदेश में उपलब्ध अपार अवसरों का लाभ उठाते हुए आप विकसित भारत के साथ विकसित मध्य प्रदेश के हमारे विजन को साकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। आज यहाँ हमारे साथ डॉक्टर नल्ला पल्लानी स्वामी, चेयरमैन KMCH हॉस्पिटल, आपका भी मैं स्वागत करता हूँ। इस अवसर पद्मश्री डॉक्टर सक्षी बैल, डॉक्टर KG बाल सुब्रमण्यम, डॉक्टर M मणिकम, CMD शक्ति सुगर्स और राजकुमार जो ऑलरेडी उज्जैन में काम कर रहे, जिनने अपना शेयर हमारे अपने बीच अनुभव बांटे हैं, बेस्ट कॉरपोरेशन, डॉक्टर RV रमनी शंकर आई हॉस्पिटल, आपका विशेष हमारा मध्य प्रदेश में खासकर इंदौर में हॉस्पिटल से आपका और तमिलनाडु का हमारा रिश्ता और मजबूत हुआ है, आपका भी मैं स्वागत करता हूँ। उपस्थित औद्योगिक संगठन तिरुपुर एक्सपोर्ट एसोसिएशन, द सदर्न इंडियन मिल्स एसोसिएशन, द साउथ इंडिया स्पिनर्स एसोसिएशन, इंडियन कॉटन फेडरेशन, द सदर्न इंडिया इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन, अप्रैल एक्सपोर्ट प्रमोशंस काउंसिल, इंडियन टैक्स प्रेनर्स फेडरेशन इत्यादि के साथ बैठ करके आनंद आया। एक मेरी बात का थोड़ा अनुवाद कर देंगे आप, जरा इलाय राजा मैं कुछ बोलना चाहूंगा, ये लिखा हुआ पढ़ दिया मैंने अभी। सच में तो हम अतीत की घटना याद करें कि अंग्रेजों ने भारत पे राज्य करने के लिए व्यापार के रास्ते से आगे बढ़े थे। हमारी प्रतिभा अपने देश के अंदर व्यापार व्यवसाय के कारण से एक दूसरे राज्यों के नजदीक आए, ये आज की इन्वेस्टर समिट का बड़ा कारण ये भी है। हम और आप मिलकर के यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश को दुनिया का नंबर वन देश बनाने की दिशा में संकल्प लें। மாண்புமிகு முதலமைச்சர் என்ன சொல்றாங்க அப்படின்னா, நம்ம பிரிட்டிஷ் இங்கிலீஷ் பீப்புள் வந்து இங்க வரும்போது வியாபாரம் மூலமா தான் வந்து நம்ம நாட்டுக்குள்ள வந்து வந்தாங்க. அதுக்கப்புறம் வந்து வர்த்தக ரீதியா வந்து நிறைய உறவுகள் வந்து வளர ஆரம்பிச்சிருச்சு. நம்ம மத்திய பிரதேசத்துக்கு தமிழ்நாட்டுக்கும் இடையில வந்து வர்த்தக ரீதியான உறவுகள் வந்து கண்டிப்பா மின்மேலும் மேம்படும். மாண்புமிகு பிரதமர் நரேந்திர மோடி அவர்களுடைய தலைமையில் மத்திய பிரதேசம் தமிழ்நாட்டுக்கான வர்த்தக ரீதியான உறவுகளை வந்து நம்ம நம்பர் ஒன்ல வந்து கொண்டு வருவோம். वैसे तो मैं कल से आकर के अत्यंत आनंद में डूबा, मुझे बड़ा मजा आया आप सबसे मिलकर के, और ये कोयम्बटूर को हमने अपने आप में अपने बलबूते पर जैसे खड़ा किया, त्रिपुर हो कोयम्बटूर हो, अब आपको मध्य प्रदेश बुला रहा है, आपका सबका स्वागत है। நேத்திலிருந்து மாண்பு முதலமைச்சர் வந்ததிலிருந்து ரொம்ப ஹாப்பியா ஃபீல் பண்றாங்க. இங்க இந்த கோயம்புத்தூர் தமிழ்நாடு அனைத்துமே வந்து உங்களுடைய அர்ப்பணிப்பு, உங்களுடைய டெடிக்கேஷன்ல தான் வந்து நீங்க வந்து இதை உருவாக்கி இருக்கிறீங்க. இதே மாதிரி மத்திய பிரதேஷ் இப்ப வந்து மத்திய பிரதேசக்கான டைம், நீங்க மத்திய பிரதேஷ் வாங்க, நம்ம எல்லாரும் சேர்ந்து மத்திய பிரதேச வந்து ஒரு முன்னேறிய மாநிலமா வந்து உருவாக்குவோம். समय की कमी के कारण से अभी हमने एजुकेशन, हेल्थ ऐसे कई सेक्टर में विस्तार से बात नहीं की, उसमें भी बहुत बड़ी संभावना है। டைம் ரொம்ப குறைவா இருக்கிறதுனால நம்ம வந்து கல்வி, மருத்துவம் இந்த மாதிரியான செக்டர்ஸ் பத்தி நாம வந்து இன்னும் பேசல, பட் அதுலயும் வந்து நிறைய வாய்ப்புகள் வந்து மத்திய பிரதேசல வந்து இன்வெஸ்ட் பண்றதுக்காக இருக்கு. வோ சீப் கா மோதி வஹா பி இன்தஜார் கர் ரஹா ஹை. சீப் மே மோதி பன்னே கே லியே வஹா பி உஸ் செக்டர் மே பி இன்தஜார் ஹை. ஏக் ஜோ உன்னே சுனாயா நா டாக்டர் சங்கர், बारिश की बूंद गिरती है सीप में। अभी शंकरा ई हॉस्पिटल का है ना सार இப்ப சொல்லிட்டு இருந்தாங்க இல்லீங்களா, மலைத்துளி வந்து முத்து வந்து உருவாகும் அப்படினு சொல்லிட்டு, அந்த முத்து உருவாகிறதுக்காக நாங்க வந்து வெயிட் பண்ணிட்டு இருக்கோம் அப்படி சிஎம் சார் சொல்றாரு. इसीलिए आज के दिन को अमिट बनाने के लिए, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु का रिश्ता मजबूत करने के लिए हमने यहां से प्रेम बांटने के लिए आए हैं, व्यापार व्यवसाय को बढ़ाने के लिए आए हैं, यहां से व्यापार छीनने नहीं आए हैं, आपको नए अवसर देने आए हैं, जिसके कारण से हम और आप मिलकर के एक नई आर्थिक प्रगति की राह पकड़े।
மத்திய பிரதேஷ் தமிழ்நாடு ரெண்டோட உறவு வந்து இன்னும் பலப்படணும். அதுக்காக நாங்க வந்து இங்க அன்பை வந்து பகிர்ந்துக்கிறதுக்காக வந்திருக்கோம். இங்க இருந்து வந்து தொழிலை வந்து எடுத்துட்டு போகிறதுக்காக வரல, அங்கிருந்து நம்ம ரெண்டு பேரும் சேர்ந்து மத்திய பிரதேஷ் தமிழ்நாடு ரெண்டு மாநிலத்தையும் வந்து ஒரு பெரிய ஒரு முன்னேறிய மாநிலமா எப்படி உருவாக்கணுமோ அதுக்காக முயற்சிக்காக இங்க வந்திருக்கோம். इसीलिए आज मैं घोषणा करना चाह रहा हूं, यहां के उद्यमियों को मध्य प्रदेश में निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए हमने कोयम्बटूर तमिलनाडु में मध्य प्रदेश का एक उद्योग कार्यालय खोलने का निर्णय किया है. மாண்புமிகு முதலமைச்சர் வந்து இப்ப ஒரு திட்டத்தை அறிவிச்சிருக்காங்க. இதுக்கப்புறம் கோயம்புத்தூர்ல மத்திய பிரதேஷ் நம்ம இண்டஸ்ட்ரி டெவலப்மெண்ட் கார்பரேஷனோட ஒரு ஆபீஸ் வந்து கோயம்புத்தூர்ல வந்து எஸ்டாப்லிஷ் பண்ணுவாங்க. பர்மனெண்டா அந்த எம்ப்ளாயிஸ் வந்து இங்க ஒர்க் பண்ணுவாங்க. ஹமாரா கோயம்புத்தூர் கார்யாலய மத்திய பிரதேஷ் ஓர் தமிழ்நாடு மே பீச் மே வியாபார் வியவசாய படானே கா சேத்து கா காம் கரேகா. இந்த கோயம்புத்தூர் ஆபீஸ் மத்திய பிரதேஷ் தமிழ்நாடு ரெண்டுக்கும் ஒரு ஒரு பாலமா இருப்பாங்க. வியாபாரமும் வர்த்தகம் ரொம்ப மேம்பட இந்த ஆபீஸ் வந்து கண்டிப்பா எதிர்காலத்துல ஒரு உறுதுணையா இருக்கும் அப்படின்னு நம்புறேன். பஹத் பஹத் தன்யவாத். किया है तमाम बातें முதலமைச்சர் அவர்கள் பேசிட்டு இருக்கிற போது நீங்க இங்க இன்டர்பிரட்டர் அது மூலமா வந்து தமிழ் இங்கிலீஷ் ஹிந்தி அந்த எல்லா ஃபெசிலிட்டி இருந்து இருந்தாலும் உங்களோட வசதிக்காக மாண்புமிகு முதலமைச்சர் அவர்களுடைய பேச்சோட முழு வடிவம் உங்களுக்கு வந்து தமிழ்லயும் இங்கிலீஷ்லயும் வந்து நாங்க எல்லாத்துக்கூடையும் ஷேர் பண்ணிக்கிறோம். அதனால வந்து முதலமைச்சரோட வந்து என்ன சொல்லணும்னாரோ அது வந்து ரொம்ப கிளாரிட்டியோட உங்க வரைக்கும் வந்து வந்து சேரும். ஒரு சில பாயிண்ட் மட்டும் நான் வந்து இங்க சொல்ல விரும்புறேன். மாண்புமிகு முதலமைச்சர் அவங்களோட இதுவோட இந்த இண்டஸ்ட்ரியல் இந்த மாதிரியான ஒரு தொழில் புரட்சி மத்திய பிரதேசல வந்து ஆரம்பிச்சிருக்காங்க. 2025 ஆண்ட தொழில்துறையோட ஆண்ட தொழில் புரட்சியோட ஆண்டா வந்து மத்திய பிரதேச வந்து கொண்டாட வந்து முடிவெடுத்திருக்காங்க. இதனால பிப்ரவரியில 7-8 வந்து ஒரு உலக முதலீட்டாளர் மாநாடு குளோபல் இன்வெஸ்டர் சம்மிட் வந்து மாண்புமிகு முதலமைச்சர் அவங்களோட கைடன்ஸோட பண்ண போறாங்க. அதுக்கு முன்னால ரெண்டு விதமான மாநாடுகள் வந்து பண்ணிட்டு இருக்காங்க. ஸ்டேட்ல வந்து ஒரு மண்டல முதலீட்டாளர் மாநாடு ஒரு ரீஜனல் ஏன்னா இண்டஸ்ட்ரீஸ் கான்க்ளேவ்னு சொல்லிட்டு அதுவும் நம்மளுடைய முதலமைச்சரோட ஐடியால இதுவரைக்கும் ரெண்டு இந்த மாதிரியான மாநாடுகள் முடிஞ்சிருக்கு. உஜ்ஜைன் ஜபல்பூர் ரெண்டு இடத்துலயுமே வந்து 100,000 crore முதலீட்டுக்கான நம்மளுடைய திட்டங்கள் வந்து நம்மளுக்கு கிடைச்சிருக்கு. இது இல்லாம மாநிலத்துக்கு வெளியில போயிட்டு மும்பை மும்பை ஜஸ்ட் நம்ம ஒரு 10 நாளுக்கு முன்னால வந்து மும்பைல வந்து மாண்புமிகு முதலமைச்சர் வந்து இதே மாதிரி உற்பத்தியாளர்கள்